बच्चों चलो आज मिलते हैं जमीन पर रेंगने वाले छोटे छोटे जानवरों से। ये देखो बच्चों, ये है सी क्यूकम्बर जो समुद्र में रहता है। इसे हिंदी में समुद्री खीरा कहते हैं और ये बहुत नरम होता है। ये धीरे धीरे रेंगकर समुद्र की सफाई करता है। ये देखो बच्चों, ये है एंट, एक बहुत मेहनती कीड़ा। इसे हिंदी में चींटी कहते हैं और यह लाइन बनाकर चलती है। ये देखो बच्चों, ये है मिलिपेड जो जमीन पर धीरे धीरे चलता है। इसे हिंदी में हजार पांव कहते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे पैर होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है टॉर्टोइस जो बहुत धीरे धीरे चलता है। इसे हिंदी में कछुआ कहते हैं और इसकी पीठ पर एक मजबूत खोल होता है। ये देखो बच्चों, ये है सेंटिपेड जो रात में ज्यादा बाहर आता है। इसे हिंदी में कनखजूरा कहते हैं और इसके कई पैर होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है वाटर स्नेल जो पानी में रहता है। इसे हिंदी में जलघोंघा कहते हैं और इसकी पीठ पर एक खोल होता है। ये देखो बच्चों, ये है अर्थवॉर्म जो मिट्टी में रहता है। इसे हिंदी में केंचुआ कहते हैं और इसके पैर नहीं होते। ये देखो बच्चों, ये है स्पाइडर जो जाला बनाती है। इसे हिंदी में मकड़ी कहते हैं और इसके 8 पैर होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है कमीलियन जो रंग बदल सकता है। इसे हिंदी में गिरगिट कहते हैं। यह पेड़ों पर धीरे धीरे रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है स्लग जिसका कोई खोल नहीं होता। इसे हिंदी में नंगघोंघा कहते हैं। यह गीली जगहों पर रेंगना पसंद करता है। ये देखो बच्चों, ये है ग्रास हॉपर जो उछल कर चलता है। इसे हिंदी में टिड्डा कहते हैं। यह घास पर बैठकर धीरे धीरे आगे बढ़ता है। ये देखो बच्चों, ये है हर्मिट क्रैब जिसके पास अपना खोल नहीं होता। इसे हिंदी में सीप केकड़ा कहते हैं। यह खाली सीप में घुसकर रहता है और रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है बीटल जिसकी पीठ सख्त होती है। इसे हिंदी में भृंग कहते हैं। यह धीरे धीरे रेंगते हुए जमीन पर घूमता है। ये देखो बच्चों, ये है सिल्क वॉर्म जो रेशम बनाता है। इसे हिंदी में रेशम का कीड़ा कहते हैं। यह पत्तों पर धीरे धीरे रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है गेको जो दीवार पर चढ़ सकता है। इसे हिंदी में घरौंदा छिपकली कहते हैं। यह अपनी चिपचिपी उंगलियों से रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है टर्माइट जो लकड़ी खाती है। इसे हिंदी में दीमक कहते हैं। यह जमीन के अंदर और दीवारों में सुरंगें बनाकर चलता है। ये देखो बच्चों, ये है क्रैब जो साइड में चलकर रेंगता है। इसे हिंदी में केकड़ा कहते हैं। इसके बड़े बड़े पंजे होते हैं। ये देखो बच्चों, ये है हाउस सेंटिपेड जो घरों में दिख जाता है। इसे हिंदी में घर का कनखजूरा कहते हैं। ये बहुत जल्दी जल्दी रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है लिजर्ड जो दीवार पर चढ़ जाती है। इसे हिंदी में छिपकली कहते हैं। यह कीड़े पकड़ने के लिए रेंगती है। ये देखो बच्चों, ये है स्नेल जिसके पास एक सुंदर खोल होता है। इसे हिंदी में घोंघा कहते हैं। ये बहुत धीरे धीरे रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है कैटरपिलर जो बाद में तितली बनता है। इसे हिंदी में इल्लिया कहते हैं। यह पत्तों पर रेंगते हुए खाना ढूंढता है। ये देखो बच्चों, ये है स्कॉर्पियन जिसके पीछे एक डंक होता है। इसे हिंदी में बिच्छू कहते हैं। यह धीरे धीरे रेंगकर छिपी जगहों में रहता है। ये देखो बच्चों, ये है स्नेक जो बिना पैरों के चलता है। इसे हिंदी में सांप कहते हैं। यह जमीन पर लहराते हुए रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है वुडलाउस जो लकड़ी और मिट्टी में छिपता है। इसे हिंदी में गोब्रेला कहते हैं। ये छोटे छोटे पैरों से धीरे धीरे रेंगता है। ये देखो बच्चों, ये है टर्टल जो पानी और जमीन दोनों में रहता है। इसे हिंदी में कछुआ कहते हैं। यह अपने